सो गाइस नमस्कार जोहार। मैं कोयतुर DS कमरो ब्लॉक जिला MCB छत्तीसगढ़। तो गाइस आप लोग को बता देना चाहता हूँ कि हम लोग फर्नीचर काम कर रहे हैं और आज आप लोग दिखाएंगे बहुत ही खूबसूरत फर्नीचर के काम जो आप लोग को बेडरूम वगैरह बनाए हैं। तो गाइस आप लोग को दिखाने से पहले सबसे पहले आप सभी को दशहरा की ओर से मेरे और मेरे परिवार की ओर से आप सभी को नवरात्रि की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। तो भाई चलते हैं जो हम लोग फर्नीचर बेडरूम वगैरह बनाए हैं तो उसको आप लोग को दिखाऊंगा। तो आप लोग वीडियो में ज़रूर बने रहिए और भाई चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो भाई आप चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन बटन को जरूर दबा दीजिएगा। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो भाई आप प्यारा सा लाइक और प्यारा सा कमेंट जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए देर ना करते हुए मैं आप लोग को दिखाता हूँ बेडरूम वगैरह कि जो कि हम लोग मैं कैसे बनाया हूँ। तो चलो चलते हैं। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं ये है आपका बैठने के लिए और यहाँ पर ये अब इधर देख सकते हैं खूबसूरत नज़ारा ज़मीन से लेकर के मतलब पूरे पैक है। यहाँ अलमारी वगैरह है जो कि आप लोग को खोल के दिखा रहा हूँ। देख सकते हैं दोस्तों ये अलमारी है, ऐसे सभी में बना है। ऊपर में सामान वगैरह कुछ भी रख सकते हैं। और यहाँ पर पलंग है, अभी साफ़ नहीं हुआ है, यह कि आज खाना चाहिए तो पूरा केरियल हो जाएगा। और चलिए और अगला दिखाते हैं। देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर भी बहुत ही खूबसूरत दिख रहा है। ये आपका पलंग है, यहाँ पर भी काम जारी है। इधर भी देख सकते हैं, इधर टॉयलेट वगैरह है। अब हम लोग ऊपर फ्लोर में है जो कि नीचे और है। इधर भी बनाया जाएगा। और तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइए आप कि आप लोगों को कैसा लगा है हम लोग की फर्नीचर बनाए जो कैसा लगा है आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और यहाँ पर लोकेशन वगैरह देख सकते हैं कितना बहुत ही लाजवाब, बहुत ही हिमचली का पे और फिर आवाज़ चलता है।